आइए दोस्तों, अत्तारी हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। खैर मकदम है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग जहां भी होंगे इंशाल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। देखिए, अत्तारी हेल्थ केयर से आज तक जो भी दवाइयां पहुंचाई जाती हैं उन्हें इस्तेमाल करके आप फ़ायदा उठा रहे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं बात करता हूँ घुटनों के दर्द की। जिन लोगों के घुटनों में दर्द रहता है या घुटने सूज गए हैं, सूजन है घुटनों पर, तो दोस्तों बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है। इस नुस्खे के इस्तेमाल करने से आपके घुटनों का दर्द भी खत्म हो जाएगा, सूजन की समस्या भी खत्म हो जाएगी। और देखिए दोस्तों, घुटने से अगर कट कट की आवाज़ आती है तो कट कट की आवाज़ आना भी बंद हो जाएगी। या देखिए दोस्तों, घुटनों में पानी भर गया है, पानी आ गया है, तो ये पानी भी आपका बहुत जल्दी सूख जाएगा। सिर्फ ये 6 जड़ी बूटियों का आपको लेप करना है और इंशाल्लाह बहुत जल्दी आपकी ये समस्याएं दूर हो जाएंगी। घुटनों के दर्द जैसी समस्याएं बिल्कुल दूर हो जाएंगी। अगर आपके रिलेशन में बोलते हैं कि आप घुटने चेंज करा लो, या डॉक्टर बोलते हैं कि आप घुटने को चेंज करा लो, तो दोस्तों आप घुटने को चेंज ना कराएं। इस नुस्खे को आप इस्तेमाल कर लें, आप इसका लैप कर लें, तो इंशाल्लाह इसके लैप करने से आपके घुटनों की समस्याएं बहुत जल्दी दूर हो जाएंगी। क्योंकि घुटनों के दर्द में अक्सर इंसान नहीं चल पाता है, ना ही उठ पाता है ठीक से। ठीक है, चलने फिरने में दिक्कत होती है तो घर वाले परेशान होते हैं, दवाइयाँ करते हैं, मेडिसिन लेते हैं, मगर कोई असर नहीं होता, कोई फ़ायदा नहीं होता। तो मजबूरी में वो लोग सोचते हैं कि हम घुटने ही चेंज करा दें। तो दोस्तों, आप बिल्कुल ऐसा ना करें, आप भी इस्तेमाल करें और अपने यार दोस्तों को भी बताएं कि घुटने चेंज ना कराएं और इस नुस्खे को इस्तेमाल कर लें। इंशाल्लाह 20-25 दिन के अंदर अंदर आपके घुटनों की समस्याएं बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी और घुटने आपके पहले से, जो आपके 18 साल की उम्र में घुटने मजबूत थे, वैसे ही घुटने फिर हो जाएंगे आपके। ठीक है, तो दोस्तों हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें एलोवेरा का जेल लेना है 2 चम्मच। 1 चम्मच आपको दालचीनी का पाउडर लेना है और 1 चम्मच सरसों का तेल लेना है और 1 चम्मच पान में खाने वाला चूना, ठीक है, वो आपको चूना लेना है 1 चम्मच। और 1 ही चम्मच आपको हल्दी लेनी है। ये सारी चीज़ें आप मिक्स कर लें, इनका आप पेस्ट बना लें। ठीक है, पेस्ट बनाने के बाद करना क्या है दोस्तों, अब इस्तेमाल हमें कैसे करना है, तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने घुटनों पर जैतून के तेल की मालिश कर लिया करें। कम से कम इस लेप को इस्तेमाल लैप करने से पहले 1 घंटे पहले कम से कम इसका आप जैतून का तेल लगा लिया करें घुटने पर। लगाने के बाद उसके बाद में आप इसका लैप कर लें। ठीक है, लैप करने के बाद हमें करना क्या है, आग का पत्ता लेना, यानी कि मदार का पत्ता। कुछ लोग इसे मदार भी बोलते हैं, आग का पत्ता भी बोलते हैं। कुछ लोग इसे डायरेक्टली भाषा में, यानी कि देहाती भाषा में अकहुए का पत्ता बोलते हैं। तो आप इस पत्ते को ले लें। लेने के बाद इस पत्ते को धो लें, आप साफ कर लें और जो इसका दूध है, दूध बिल्कुल निकाल के साफ कर लें। साफ करने के बाद इसके ऊपर से इतना चौड़ा पत्ता लें जो कि आपके घुटने पर आ जाए। ठीक है, इस पत्ते को हल्का गर्म कर लें। गर्म करने के बाद इस पत्ते को आप लगा लें। इसे जो है आप तवी पर सेक लें। सेकने के बाद इस पत्ते को आप अपने घुटने पर लगा लें। ठीक है, और इसके ऊपर से कोई गर्म कपड़ा बांध लें आप। 1 घुटने का मैंने बताया है, अगर 2 घुटनों में है तो इसका आप डबल कर लें। ठीक है, आप इसका इस तरह से लेप कर लें। इसके बाद में आप इसे सुबह को छुटा दें, साफ कर लें। ठीक है, अब इसका तरीका ये है कि आप नीम के पत्ते ले लें और आप बेरी के पत्ते ले लें और आप ज़रूरत के मुताबिक डेली वाला नमक ले लें। ठीक है, पत्थर वाला जो नमक होता है वो आप ले लें। लेने के बाद कम से कम 2-3 गिलास पानी ले लें। आप कम से कम आधा किलो पानी ले लें। उस पानी में डालकर इन पत्तों को पका लें। ठीक है, जब पानी पक जाए तो आप इसे उतारकर इस पानी से घुटने को आप साफ कर लिया करें। ठीक है, साफ करने के बाद आप फिर इसी तरह जैतून का तेल लगा लिया करें। ठीक है, आपको इंशाल्लाह 20-25 दिन के अंदर अंदर ही घुटनों का सूजन, या घुटनों से कट कट की आवाज़ आना, या पानी का आ जाना, या जो घुटनों में दर्द का रहना, ये सारी समस्याएं इंशाल्लाह आपकी बहुत जल्दी दूर हो जाएंगी। तो देखिए दोस्तों, मैं इसी तरह की जानकारियां देता रहता हूं। फिर अगली वीडियो में मिलता हूं नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।